नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। जी हां, प्रारंभिक अवस्था में करें गले के कैंसर की पहचान, समय रहते बच जाएगी रोगी की जान। यह है आज का हमारा टॉपिक। कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिसका पता इतनी आसानी से नहीं चल पाता है। अन्य प्रकार के कैंसर की बजाय गले के कैंसर को गले की आम समस्या के तौर पर नजरअंदाज कर दिया जाता है और जब तक रोग की पहचान होती है स्थिति गंभीर हो चुकी होती है। ऐसे में जरूरी है कि समय रहते ही इसके लक्षणों को पहचाना जाए और उचित उपचार किया जाए। आज हम आपको गले के कैंसर के शुरुआती लक्षणों के बारे में बता रहे हैं, जिससे कि प्रारंभिक अवस्था में ही आप इस गंभीर बीमारी के संकेत आसानी से समझ सकेंगे। सबसे पहले तो निगलने में तकलीफ। यह गले के कैंसर का अहम संकेत है। गले में तकलीफ होने पर लोग आमतौर पर नरम खाना खाने की कोशिश करते हैं, जो सही नहीं है। ऐसी कोई समस्या होने पर डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। इसके अलावा आवाज में भारीपन आना। जी हाँ, गले के कैंसर के रोगियों को लंबे समय तक गले का बैठ जाना, आवाज में बदलाव आ जाना जैसे लक्षण नजर आते हैं। इसके अलावा कान, गले और सिर में दर्द होना। अगर लंबे समय से आपके गले, कान और सिर में दर्द बना रहता है तो इसे भूल करके भी नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि ये गले के कैंसर का प्रारंभिक लक्षण है। कैंसर में गले की ग्रंथियां सूज जाती हैं और दर्द करने लगती है। कफ या गले में खिचखिच होना। जी हाँ, अगर गले में काफ़ी लंबे समय से खराश की समस्या बनी रहती है और खांसने पर खून भी आता है तो सावधानी बरतें। ज़रूरी नहीं है कि यह कैंसर ही हो, लेकिन ज़्यादा देर तक कफ बना रहे तो सावधानी बरतनी चाहिए। इसके अलावा लगातार खांसी का आना। आमतौर पर खांसी को लोग हल्के में लेते हैं, लेकिन अगर किसी को लंबे समय से खांसी आ रही है तो ये गले के कैंसर का भी संकेत हो सकता है। साथ ही अगर बलगम के साथ रक्त भी आने लगता है तो जल्द ही जांच करानी चाहिए। इसके बाद तेजी से वजन का कम होना। जी हाँ, वयस्कों का वजन आसानी से नहीं घटता है, लेकिन अगर आप बिना किसी कोशिश के दुबले पतले होते जा रहे हैं तो जरूर ध्यान देने की बात है। ये थायराइड का लक्षण है और थायराइड का अगर सही उपचार नहीं किया जाए तो ये गले के कैंसर में बदल सकता है। यदि किसी व्यक्ति को खुद में या परिवार के किसी सदस्य में इस तरह की समस्याएं नजर आ रही हैं तो उसकी जांच अवश्य होती है। खास तौर पर यदि यह लक्षण 2 से 3 हफ्तों से ज़्यादा दिन तक रहे तो इस कैंसर की शुरुआती पहचान और जांच बेहद ज़रूरी होती है, क्योंकि जब तक यह गले के बाद शरीर के बाकी हिस्सों तक नहीं फैलता इसे सर्जरी से हटाया जा सकता है। लेकिन यदि यह ज़्यादा फैल जाए तो इसका उपचार बेहद मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।